मध्य प्रदेश में 16 बच्चों की जान लेने वाले कोल्ड्रिंक सिर्फ किसी दवा फैक्ट्री में नहीं बल्कि एक जहर घर में बन रहा था, जहां घरेलू गैस चूल्हे पर केमिकल उबाले जा रहे थे, प्लास्टिक पाइपों से जहरीला तरल टपक रहा था और बिना दस्ताने बिना मास्क के मजदूर मौत का सिर्फ घोल रहे थे। जांच में खुलासा हुआ कि कांचीपुरम की श्रीसन फार्मास्यूटिकल ने इस सिरप को बनाने के लिए इंडस्ट्रियल ग्रेड केमिकल चेन्नई के स्थानीय डीलरों से नगद और जी पे से खरीदे, वो भी बिना किसी जांच या अनुमति के। यानी सिरप में इस्तेमाल होने वाले अहम रासायनिक तत्व प्रोपाइलिन ग्लाइकाल को किसी प्रमाणित दवा सप्लायर से नहीं बल्कि पेंट और केमिकल व्यापारियों से लिया था, वो भी बिना किसी परीक्षण के। इस सिरप में पाया गया 48.6% डाइइथिलीन ग्लाइकाल वही रसायन जहर है जो पेट और एंटी फ्रीज में इस्तेमाल होता है। यही जहर बच्चों की दवा बनाकर उनके गले से नीचे उतरा और सीधा किडनी फेल कर गया। इलाज के नाम पर दी गई इस दवा ने 16 मासूमों की सांसें छीन ली। जांच में सामने आया कि मौत किसी एक गलती का नतीजा नहीं बल्कि पूरी व्यवस्था की नाकामी थी, जहां लाइसेंसधारी दवा निर्माता इंडस्ट्रियल केमिकल से बच्चों की दवा बना रहे थे और देश का नियामक तंत्र बस तमाशा देखता रहा। छिंदवाड़ा की खामोश गलियों में गूंजती माताओं की पुकार केवल स्थानीय विलाप नहीं, यह पूरे राजनीतिक तंत्र के लिए चेतावनी संदेश है। डबल इंजन सरकार यदि वाकई विकास और सुरक्षा का वादा करती है तो उसे अब विस्तार से बताना होगा कैसे वहां बच्चों की जानों को सुरक्षित करेगी, किस तरह नियम और निगरानी को मजबूत करेगी और कब तक उन नेता और अधिकारियों को कठोर सजा दी जाएगी जिन्होंने इस त्रासदी के लिए जिम्मेदारियों की उपेक्षा की। बगैर पारदर्शिता और कठोर सुधारों के हर वादा सिर्फ शब्दों तक तिरछा पुल होगा और जब पुल टूटेगा उसका मलबा जनता की हड्डियों पर गिरता रहेगा।